मम्मी मम्मी हमें बचा लो, ये किडनैपर हमें ले जा रहा है। प्लीज कोई तो मेरे बच्चों को बचा लो। आज तो इन बच्चों को कोई नहीं बचा सकता। आंटी जी आप रो मत, मैं उस चोर को जल्दी पकड़ लूंगा। चोर सालों, अब तुम मेरी गोली खाओ। बचा लो, थैंक यू स्पाइडरमैन। अगर आप भी गाय को माता मानते हो तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो।